हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं HP लैपटॉप में जिसका मॉडल नंबर है HP पेविलियन X360 14-CD0053TX। इसका मॉडल नंबर है। इसमें रैम है 8 GB एंड इसमें हार्ड ड्राइव है 1 TB का। ये स्लो बूटिंग हो रहा है। आज हम इसमें इंस्टॉल करेंगे SSD M.2। इसका मैं आपको स्पेसिफिकेशन दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं ये सीरीज है पेविलियन का, कोर i5 8 जनरेशन का। आपको चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी मैं इसके स्क्रूस ओपन करूंगा। ये देखिए मॉडल नंबर इसका 14 सीरीज़ का है ये X360। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको 1 बाय 1 इसके स्क्रूस ओपन करना है पूरे। आप देख सकते हैं स्मूथली इसके स्क्रूस ओपन करना है आपको। आपको यहाँ एज में भी स्क्रूस रहेंगे 3 टाइप्स के स्मॉल स्क्रूस। ये लास्ट स्क्रू रहेगा इसका। अभी हम पैनल को थोड़ा उठाएंगे ऊपर नॉर्मली 50%। उसके बाद हम इसका लैपटॉप ओपन करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है। नॉर्मली आप इजीली प्रेस करते हुए इसको ओपन कर सकते हैं। देखिए इसका पैनल ओपन हो चुका है इसका। अभी हम इसका पैनल बैक साइड से ओपन करेंगे। ये ओपन हो चुका है इसका पैनल, ये देख सकते हैं आप। अभी हम इसमें इंस्टॉल करने वाले हैं SSD, जो इसका यहाँ पर कनेक्टर है। अभी हम इसमें इंस्टॉल करेंगे SSD। अभी आप देखिए ये SSD रहेगा आपको। अभी आप देख सकते हैं इसका SSD 256 GB का ये SSD है। चलिए हम फिक्स करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ चेक कर लेना कि आपको यहाँ पर एक छोटा सा स्क्रू रहेगा, ये आपको स्क्रू ओपन करना रहेगा। उसके बाद आप SSD लगा के वापस से SSD के ऊपर से आपको फिक्स करना रहेगा। ओपन करते हैं। अभी हम SSD इसमें लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं। अभी आपको वहाँ पर जहाँ से आप स्क्रू निकाले आप वहाँ पर स्क्रू वापस से फिक्स कर देने का है। इसमें SSD इंस्टॉलेशन हो चुका है। आप देख सकते हैं इसमें ये प्रीवियस का ओल्ड हार्ड ड्राइव है, जो हार्ड ड्राइव है आपको ये। अभी हम इसमें SSD इंस्टॉल करे हैं। आफ्टर इंस्टॉलेशन SSD हम इसमें लैपटॉप फिक्स करे बस इसमें न्यू ऑपरेटिंग सिस्टम SSD में इंस्टॉल करेंगे। चलिए हम लैपटॉप का बेस कवर पैक करते हैं। ये मैंने लैपटॉप का बेस कवर रख दिया। अभी हम इसको पुश करते हैं। इसमें लॉकिंग बैठेगा इसका बेसिकली। ये बैठ चुका है इसमें लॉकिंग। अभी हम इसके स्क्रूस वापस से लगा देंगे इसमें। ये छोटा वाला स्क्रू पहले हम यहाँ पर फिक्स करेंगे। वन बाय वन आपको इसके स्क्रूस फिक्स करने का है इसके अंदर। इसमें ज़्यादा स्क्रू नहीं रहेंगे आपको। देख सकते हैं आप इसके स्क्रूस फिक्स हो रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ये हिंजेस के स्क्रूस आएंगे। ये मस्ट एंड शुड आपको फिक्स करना है। ये लास्ट एंड फाइनल स्क्रू।
ये लैपटॉप आपका ये लैपटॉप आपका जो है सो फिक्स हो चुका है। अभी हम आपको बताएंगे लैपटॉप ओपन करके।